कफ सिरप को नहीं एक्शन नियम न मानिले लाइसेंस बातिल। हाँ आज्ञा पिला मानकठारे कफ सिरप व्यवहार को नहीं चिंता बढ़ुथिबारु केंद्र स्वास्थ्य सचिव पुण्य सलिल श्रीवास्तव कठोर निर्देश जारी करिसेंती। औषध कंपनी माने गुणात्मक मानदंड कड़ाकड़ी पालन करेंगे नचेत सेमानक लाइसेंस बातिल हेबो। तेबे काश साधारणतः सामान्य और निजे समाधान हेउथिबारु सिरप सतर्कता सह व्यवहार करा उचित। राज्यगुड़ी को जन सचेतनता अभियोग चलाई अजथा औषध व्यवहार रोकिया कुआ जाइछि। मध्य प्रदेश और राजस्थान में होइथिबा गुरुतर घटना पर यह पदक्षेप निया जाइछि। औषधर गुणवत्ता और शिशु सुरक्षा सुनिश्चित करने समुचित कार्यानुष्ठान जारी रही।